माय डियर फ्रेंड, आपको बहुत ही इस मौसम में बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है और एलर्जी टाइप का नाक में मुंह से बंद हो रहा है, सांस रुक रहा है, खांसी करते करते आपको सांस कष्ट हो रहा है, चेस्ट पेन हो रहा है, बलगम नहीं निकल रहा है, ड्राई कफ हो रहा है और सांस लेने में बहुत कष्ट हो रहा है रातों रात। आपको ऐसे लग रहा है जैसे आप बिल्कुल आज ही चल बसोगे, ऐसे कुछ फीलिंग हो रहा है। तो दोस्तों, मल्टी लोकस टैबलेट 5 mg मोनोकास्ट 5 mg आपका सामने जो वीडियो में देख रहा है, ये आपने जाइए मेडिकल शॉप में और ये टैबलेट 10 टैबलेट लाइए और सुबह शाम 5 दिन खाइए। आपको सारे खांसी, जुकाम, रनिंग नोज, एलर्जी, रेडनेस, कफ